जी, गर्मियों में आम का अचार बनना तो बनता है। तो होम पार्लर विद योगिता का आप अचार भी देख लीजिए। सबसे पहले मैंने केरियों को साफ़ करके अच्छे से धो के काट के और क्लीन कर लिया है, उन्हें कट कर लिया है। उसके बाद मैं तेल गरम कर रही हूँ। सरसों का तेल बहुत तेज़ गरम करके मैंने उसमें नमक डाला है। नमक डालने का रीज़न ये होता है कि ये अचार में पानी नहीं छोड़ेगा और इसे धूप में सुखाने की भी ज़रूरत नहीं है। उसके बाद मैंने इसमें सारे मसाले डाल दिए, जीरा, मेथी, सौंफ, हींग, राई, सारे मसाले, नमक, मिर्च, हल्दी सब कुछ डाल करके केरियाँ डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर दिया। इसे धूप में सुखाने की, हल्दी लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है गाइस। और 3 दिन बाद मैं इसमें तेल डालूँगी। अभी बस मैंने 2 बड़े चम्मच ही इसके अंदर तेल डाला था और अब आप मेरा अचार देख सकते हैं, साल भर रखने के लिए रेडी है। थैंक यू।